अगर आपको फ्राइड फूड बहुत पसंद है तो आपकी सेहत खतरे में हो सकती है। चलिए इसके नुकसान के बारे में जानते हैं। जब खाना फ्राई होता है तो एक्रोलीन नाम का कंपाउंड बनता है। ये चीज एलर्जी पैदा कर सकती है और गले में खराश करके खांसी भी करवा सकती है। बहुत ज्यादा तेल और फ्राइड फूड खाने से सिर्फ गले में खराश ही नहीं होती बल्कि बलगम भी बढ़ता है, जिससे खांसी होती रहती है। इससे बचना चाहते हो तो हेल्दी कुकिंग तरीके अपनाओ, जैसे बेकिंग या स्टीमिंग। मीट को मैरिनेट करो और ओवर कुक करने से बचो ताकि हानिकारक कंपाउंड कम बने। और याद रखो, हाई स्मोक पॉइंट वाले ओनियल इस्तेमाल करो, जैसे एवोकैडो या कोकोनट ओनियल, ताकि एक्रोलीन कम बने। हेल्दी रहो और फ्राई करना कम से कम करो। आपका गला आपका शुक्रिया अदा करेगा।